हाँ बेबी, तुमने जिसे मेरी शादी फिक्स की है मैं उसी से मिलने जा रहा हूँ। हाँ पति देव, आपने जिस लड़के से मेरी शादी फिक्स की है मैं उसी लड़के से मिलने जा रही हूँ, आप रखिए। अनजाने अजनबी। हेलो मेरी होने वाली डियर वाइफ। जी आप कौन? जी मेरी वाइफ ने आपके साथ मेरा रिश्ता फिक्स किया है। ओ थांबा थांबा थांबा, ये क्या चल रहा है यहाँ पे? बार्टर सिस्टम चल रही है। मेरी बीवी से तुम शादी कर लो, तुम्हारी बीवी से मैं शादी कर लेती हूँ। साले तुम लोग जब स्क्रिप्ट लिखते हो तो गधे की गांड की नशा करके स्क्रिप्ट लिखते हो क्या? What? अरे पागल है साला।